देखो हमारा ये हवा कम हो चुकी है इसमें। टायर ये उतर गया है पूरा, बिल्कुल उतरा हुआ है। ये ट्यूब भी निकल ली इसमें बाहर। इसको बैठा के सही से अंदर में, टायर के अंदर ट्यूब को हाथ से बैठाना है। ये इस तरीके से बैठाना है इसको, आराम आराम से। एक तरफ से पकड़ लेना, जो उतरे नहीं हमारा टायर ये इस तरीके से बैठ जाएगा आराम से। फिर इसमें पंप से हवा डालनी है। ये देखो इसमें हवा जा रही है और टायर बिल्कुल हमारा ओके है, कहीं से कुछ उतरना नहीं है, बिल्कुल ठीक। दोनों तरफ से आप चेक कर सकते हो, दोनों तरफ से बिल्कुल ठीक है। ये बिल्कुल हवा हमारी पूरी हो गई।